हेलो। हेलो। हाँ जी सर। सॉरी सर, हाँ जी बताइए सर, क्या हाल सर चाल? हो गए फ्री जी? हाँ जी, हाँ जी। सर पहले तो उस दिन का मैंने बताना था कि उस दिन तो बिल्कुल ठीक हो गया था मैं, हाँ जी, हाँ जी। एकदम चकाचक हो गया था काम तो। हम्म। और अभी ना सर जैसे आज सुबह से ना थोड़ा सांस जैसे फूलती है सर फिर कि। दवाई ली थी दोबारा? हाँ आज सुबह ली थी। मत करो ना पंगे। ओके, आज लास्ट ही थी उसकी डोज। और ओके। सुबह उसके लिए स्कैन करवाऊंगा, लेकिन ना मेरे को डे टाइम में कई बार लगता है कि मेरे को ना उबासी बहुत आती है। हम्म। जब वो उबासी आती है तो मेरी जो सांस ना प्रॉपर भर नहीं होती। हम्म। ये इसके लिए मैं पूछना था। सर पानी रिटेन हो रहा है, कुछ ना कुछ वो गोली कर रही है तो भी तोड़फोड़ कर रही है, स्वेलिंग कर रही है, जिसकी वजह से आपका फ्लूइड का जो मूवमेंट है वो प्रॉपर नहीं हो पाता। यूरिन भी कम आया होगा फिर। पर सर मेरा बीपी तो बहुत अच्छा आ रहा है आजकल। अगर फ्लूइड अगर स्टोर हो तो फिर बीपी तो बढ़ना चाहिए। नहीं नहीं, कोई जरूरी नहीं है। फ्लूइड फ्लूइड कहीं ना कहीं आपका पहले बैलेंस हो गया। अभी कितना आ रहा है बीपी? बीपी अभी आया था सुबह, मैंने जब चेक किया था, ये 110/70। नहीं सर, ये नहीं कहा जा सकता, कुछ भी किसी भी वजह से हो सकता है। अगर फ्लूइड का भी इम्बेलेंस हो तो भी बीपी हो सकता है, क्योंकि आप वैसे मेरे को ना चेस्ट में टाइट लगता है, गला थोड़ा सा ड्राई है, ऐसे लगता है कि जैसे बॉडी डिहाइड्रेटेड है। नहीं नहीं, डिहाइड्रेटेड वगैरह कुछ नहीं होगा, आपका मेडिसिन का ही फर्क है। कल तक देखो, आज कितना पानी पिया टोटल? आज मैंने पानी तो थोड़ा ही पिया आज। कितना? सुबह से सर स्टार्टिंग में एक सोडा पिया था पूरा, वो हम्म। मेडिसिन सोडे के साथ लेनी है। हम्म। और उसके बाद जैसे पानी मैं खाने के साथ फिर उसके बाद 1 घंटा पहला और खाने के साथ। मतलब 6 गिलास? जी। तो 6-7 गिलास हो गए ना? या जी। ज्यादा हो गए? सुबह इतने दवाई के साथ इत, ज्यादा लिया था, 1 गिलास ही लिया था? नहीं, उसके साथ सोडा पिया था, सोडे वाली बोतल होती है ना जो प्लास्टिक की। कितने कितने, एक? वो 750 ml की होती है शायद। हाँ, तो 3 गिलास के बराबर हो गया, बस बहुत है। हाँ ठीक जी। है फिर। तो देखो कल तक पेशाब कितनी बार आया दिन में? बाथरूम सर मेरा पेट साफ हुआ है 3 बार। अच्छा अच्छा अच्छा। तो सुबह जब मैंने मेडिसिन ली थी तो एकदम ही वो जैसे लूज मोशन टाइप हो गया था। हम्म। और बाद में भी थोड़ा लूज ही है। कोई नहीं, आप रेस्ट करो थोड़ा सा, वॉक एंड रेस्ट थोड़ा सा कर सकते हो तो कर लिया करो। बीच बीच में आधे पौने घंटे में एक एक 5 मिनट का चक्कर लगा लिया करो। बाकी तो कल शाम तक वेट करो। अगर एक्सेस पानी होगा, जो भी होगा, कल शाम तक ही निकलेगा वो। ओके। और सर जो वो होता है अपना जो जो ऐसे बार बार उबासी आनी है, हम्म। ये किसी चीज का डी एडिक्शन भी हो सकता है? जैसे मैं पहले अल्कोहल लेता था, तो हाँ, उसकी डी उसकी वजह से एडिक्शन भी भी। होता है। फ्लूइड कहीं ना कहीं रुकने लगता है ना बीच में, जी। तो उसी की वजह से है। पर जैसे ही आपका कल फ्लूइड कम होगा, अपने आप ठीक हो जाएगा। पिछली बार और भी तो यही हुआ था ना शायद। जी। पिछली बार भी आपने इतना एक करीब पानी पिया हुआ था, 2-2.5 लीटर 3 लीटर शायद। जी। तो उसके बाद 7 बजे के बाद ही खुल के पेशाब आया था, उसी के बाद ठीक होता है। ओके, तो अब मैं सर सुबह कल पानी कैसे लूं? सुबह खाने के साथ ही लो, अगर आज ज्यादा हो गया तो बल्कि और भी कम लो। सुबह एक आधा बार ब्रेकफास्ट वगैरह लंच में अवॉइड करके देखो। देखो कब तक ठीक होता है। जब ठीक होने लगे तो खाने के साथ लेना शुरू कर देना। कम ही लो ठीक है। कल। और उसके बाद सर जो डेली रूटीन है वो बस खाने के साथ ही लूं फिर उसके बाद? पानी हाँ जी। कल कम ही रखो ना। आज आपने ज्यादा लिया तो उसको निकलने का तो दो ना मौका। ठीक है सर। अगर बहुत जरूरत फील हो तो ले लीजिएगा 1-2 गिलास। बट मेरे ख्याल से आपने लास्ट टाइम आपको 1-2 बार पेशाब आ गया था, पर प्रॉब्लम थी। फिर उसके बाद 3 गिलास लिया था, फिर शायद आपको, और आप बता रहे थे रात को 10 बजे के बाद ठीक हुआ थोड़ा बहुत, 10:30 के हाँ बाद। जी सर, वो मेन एक्चुअली हुआ गया था। उससे थोड़े दिन पहले ना मैंने बॉडी को डिहाइड्रेट कर लिया था बहुत ज्यादा, पानी हम्म। बिल्कुल ही छोड़ दिया था। और एक दिन नहीं, 7-8 दिन ही ऐसे मेरी रूटीन चली थी। हम्म। वो अंदर बिल्कुल कंजेशन हो गई थी, स्टूल पास नहीं हो रहा था, यूरिन शायद उसके स्टोन के कारण रुक गया। हम्म। और चेस्ट में बहुत कंजेशन हो गई थी। फिर वो जब मैंने पानी का इंटेक हाइड्रेशन की एक दिन, हम्म। अगले दिन फिर थोड़ा वॉक एंड रेस्ट करके उसके बाद फिर नॉर्मल हुआ था। चलो, मेरे ख्याल से कल भी कर लो थोड़ा वॉक एंड रेस्ट, आज भी कर लो थोड़ा सा। ज्यादा मत करो, ज्यादा स्ट्रेन मत डालो। तो ठीक है कल सर। तक हो जाएगा, शायद दोपहर तक या शाम ओके सर। ठीक है सर, थैंक यू। तक।